फिर दोस्तों सभी लोग टेम्पेस्ट वापस आ जाते हैं, जहाँ शूना रिमरू को वो रेस्टोरेंट दिखाती है जहाँ से उसका खाना आता है। अब क्योंकि ग्लेंडा के कहने पर रिमरू उसे भी यहाँ लेकर आया है, तो वो ग्लेंडा से भी कुछ ऑर्डर करने के लिए कहता है, जिसे हम स्किप करेंगे। दोस्तों ग्लेंडा एक फॉर्मर जासूस होने के बावजूद भी वो किस तरह रिमरू से कॉपरेट कर रही ये तो हमने देख लिया। लेकिन अब क्योंकि वो वापस रोसो परिवार के पास नहीं जा सकती, तो वो टेम्पेस्ट आ गई है किसी काम की तलाश में। हालांकि रिमरू को उस पर अभी भी भरोसा नहीं हो रहा है, तो इसलिए उसने ग्लेंडा की जिम्मेदारी सोहे पर छोड़ दी है। उसे लगता है कि अगर सोहे की नजर उस पर बनी रहेगी तो वो कुछ भी बेवकूफी नहीं कर पाएगी, तो इसलिए उसने ग्लेंडा को सोहे की टीम में रखा है, जिसका नाम है कुरायामी। अब क्योंकि वो टेम्पेस्ट के लिए काम करने लगी है, तो इंटेरोगेशन की अब कोई जरूरत नहीं है, तो इसलिए ये लोग अब यहाँ आए हैं अपनी बाकी की बातों को खत्म करने के लिए। हिनाटा कहती है कि ठीक टेम्पेस्ट की तरह हम लोग भी अपने लोगों को फूड सप्लाईज वगैरह प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि वे लोग इक्वालिटी में मानते हैं। जिसका मतलब यह है कि हिनाटा को भी उनकी गवर्नमेंट की तरफ से कुछ फंड्स मिलते हैं, जिसका इस्तेमाल कैसे करना है उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। लेकिन हिनाटा की ये बातें सुनकर रिमरू तिरछी निगाहों से उसकी ओर देखकर कहता है कि तब तो वो भी बाकी इंसानों की तरह गपले बपले करती होगी, क्योंकि उसने पहले ही नोटिस कर लिया था कि फेस्टिवल के दौरान हिनाटा बहुत सारा खर्चा कर रही थी, जैसे मानो वो टेम्पस की कोई रानी हो। लेकिन हिनाटा रिमरू की बकवास को गलत ठहराते हुए कहती है कि उसने जो कुछ भी पैसे खर्च किए हैं वो कोई घपले वाले पैसे नहीं थे, बल्कि उसके खुद के पैसे थे जो उसने मॉन्स्टर बाउंटी से कमाए थे। ये सब के बाद फिर रिमरू ग्लेंडा से अपनी बात को खत्म करने के लिए कहता है, वही बात जो उसने पहले कही थी गिल्ड मास्टर यूकी कागुरा जाका के बारे में। रिमरू उससे पूछता है कि क्या वो श्योर है कि जो उसने कहा है वो सब कुछ सच है, जिसका जवाब देते हुए ग्लेंडा कहती है कि हाँ, और ये सब मैंने अपने खुद के सगे कानों से सुना है। वो याद करते हुए कहती है कि मारिया बेल ने खुद यूकी के मुंह पर यह कबूल किया है कि उसने कैसे उसके दिमाग को अपने किसी स्किल की मदद से कंट्रोल में कर रखा है, और यहाँ तक कि गिल्ड मास्टर ने भी उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दिया और ना ही उस पर अपना कोई रिएक्शन दिया, जिसका सिर्फ एक ही मतलब होता है। रीमरू सोच में पड़ गया। वो याद करता है उस बात को जब वो पहली बार यूकी से मिला था। उसने उस वक्त रिमरू से कहा था कि उसने जब इस दुनिया में पहली बार जब कदम रखा तो उसे किसी भी तरह की कोई भी यूनिक स्किल प्राप्त नहीं हुई थी, जिसका मतलब है कि उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं है जिसकी मदद से वो खुद को मारिया बेल के माइंड कंट्रोल से बचा सके। पहले तो रिमरू को लगा था कि यूकी ही इस कहानी का विलन है, लेकिन जो अब ग्लेंडा ने उसे कहा है और अगर वो सच है तो यहाँ सिचुएशन बहुत ही अलग हो चुकी है। सोहे कहता है कि क्या उसने खुद ये सब होते हुए देखा है, जिसके जवाब में वो कहती है कि जब ये सब हो रहा था तो तब वो वही दीवार के पीछे खड़े खड़े सब कुछ सुन रही थी, और वो ये सारी बातें जॉन रूस्टिया को बता रही थी, जो इस वक्त 5 एल्डर्स में से एक है। अब क्योंकि रिमरो को ये 5 एल्डर्स कौन है ये पता नहीं था, तो इसलिए ग्लेंडा उसे समझाते हुए कहती है कि 5 एल्डर्स कुछ गिने चुने 5 बुड्ढों का कोई ग्रुप है जो वेस्टर्न काउंसिल को कंट्रोल करता है, मतलब अंदर से। शुना भी रिमरो को याद दिलाते हुए कहती है कि ये वही बुड्ढा होगा जो गाबान से बातें कर रहा था, लेकिन जो बात शुना को नहीं पता थी वो ये है कि गाबान खुद भी उन 5 एल्डर्स का हिस्सा है। अब वो दोनों क्यों उस समय आपस में बहस कर रहे थे तो वो तो उसे नहीं पता, लेकिन ग्लेंडा कहती है कि मारिया बेल को इस तरह के झगड़े करवाना पसंद है, क्योंकि वो अपने कंट्रोल किए लोगों को एक खिलौनों से ज्यादा कुछ नहीं समझती। इस तरह से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि कौन जीते या कौन हारे, क्योंकि अल्टीमेटली जीत मारिया बेल की ही होगी। ये सारे पीसेस वही सेट करती है और इस तरह करती है कि उसका किसी भी हाल में कोई नुकसान ना हो। और ये सुनकर पता नहीं क्यों बेनीमारू को गुस्सा सा आ गया, लेकिन रिमर उसे शांत करते हुए कहता है कि गुस्सा मुझे भी आ रहा है, लेकिन ये सही वक्त नहीं है गुस्से से काम लेने का। लेकिन दोस्तों यहाँ रिमरू पता नहीं खुद को क्या समझ रहा था। वो कहता है कि वो सब उसे क्यों नुकसान पहुंचाना चाहता है, जबकि मैं तो एक हार्मलेस स्लाइम हूँ, मुझे तो किसी मक्खी या मच्छर को भी मारना पसंद नहीं है। और ये सुनकर सोए और बेनीमारू का क्या रिएक्शन था आप देख ही सकते हैं। ग्लेंडा कहती है कि रिमरू ने यहाँ आते ही सबसे पंगा ले लिया है। अगर वो इसी तरह सबसे पंगा लेता रहेगा तो फिर सब लोग उसे एक हॉस्टाइल नजरों से देखना शुरू कर देंगे, जिसमें बेनीमारू और सोहे भी हामी भरते हुए कहते हैं कि उन्हें लगा कि रिमरू वर्ल्ड इकोनॉमी को कंट्रोल करना चाहता है, और इसी को मद्देनजर रखते हुए वो लोग अब तक अपना काम किए जा रहे थे, और ये सब वो दोनों अपने मन से नहीं बता रहे। उन्हें ये सारी बातें डियाब्लो ने कही थी, क्योंकि उस वक्त इन दोनों को भी डियाब्लो की बातें सच लग रही थी। लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे हिनाटा रिमरू को उन सबसे बेहतर जानती है। रिमरू खैर कहता तो है कि उसे पीसफुल नेगोशिएशंस में ज्यादा भरोसा है, लेकिन हम जानते हैं कि वो इस वक्त सिर्फ बहानेबाजी कर रहा है। लेकिन हिनाटा रिमरू में थोड़ी अकल डालते हुए कहती है कि लोग बहुत ही उत्सुक हैं रिमरू की मार्केट और मोनोपोली को गिराने के लिए, तो ऐसे में उसे सावधान रहना होगा। उसे हर समय लोगों को स्वागत करने के बजाय अपने और टेम्पेस्ट के हितों को ध्यान में रखकर फैसले करने होंगे, जिससे वो एग्री करते हुए कहता है कि अब से हमारा रोल होगा वर्ल्ड इकोनॉमी और वेस्टर्न देशों की इकोनॉमी का सपोर्ट बनना। जिसके बाद वो सोहे को आदेश देता है कि वो रोजो और 5 वेल्डर्स के बारे में पता लगाए, और हिनाटा भी कहती है कि तो फिर मैं यूकी पर नजर रखूंगी।
क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो अपने गिल्ड मास्टर की पावर का इस्तेमाल रिमोरू को किसी तरह फंसाने के लिए करे। और रिमोरू को भी यही लगता है कि हाल फिलहाल में गिल्ड के साथ ज़्यादा इंटरेक्शन उन्हें महंगा पड़ सकता है, तो उसे फिलहाल उनसे दूर रहना होगा। लेकिन दोस्तों ये बात हमारा घोपटा भी सुन रहा था। वो रिमोरू को याद दिलाता है कि उसका क्या होगा फिर, जिसका वादा रिमोरू काजिलिम से वहां कर आया है, जो गिल्ड की वाइस मास्टर है। अब क्योंकि रिमोरू उस बारे में पूरी तरह से भूल चुका है, तो गोप्टा उसे याद दिलाता है कि सिर्फ कुछ ही समय पहले जब वो यूकी को फेस्टिवल के दौरान लेने के लिए गया था, तो तब उसने काजिलिम से ये वादा किया था कि वो उसके साथ लेमन के इलाके में, जो अब मिलिम के पास है, वहाँ के खंडरों को एक्सप्लोर करने जाएगा, जिसे मैंने अपने वीडियो में स्किप कर दिया था। और दोस्तों ये बातें रिमोरू ने गोप्टा को उसी समय ब्रेक करते हुए बताई थी, जो वो अब तक भूल चुका था। दोस्तों यहाँ उन खंडरों की बात हो रही है जिसे हाकुरो ने जंग के खत्म हो जाने के बाद खुद ढूंढा था, और उन खंडरों की लोकेशन उस वक्त हाकुरो को वहाँ रहने वाले डार्क एल्व्स ने बताई थी, जो क्लेमन के उस पैसिफिक इलाके को मैनेज करते थे। और वो एल्व्स खुद उन खंडरों की रक्षा भी करते थे, ताकि वो अपने पुराने तौर तरीकों को और अपने ट्रेडिशंस को जिंदा रख सकें। और इन सब में हमारे स्लाइम को कितना इंटरेस्ट है, ये तो हमने एनीमे में पहले ही देख लिया है। अब क्योंकि दोस्तों गिल्ड की वाइस मास्टर काजिलिम उन खंडरों को एक्सप्लोर करने के लिए एक एक्सपर्ट मानी जाती है, तो रिमोरू ने उसी वक्त उसकी हेल्प मांगी थी उन खंडरों को एक्सप्लोर करने के लिए, जिसे वो अब तक भूल चुका था। लेकिन अब वो भी इस पॉइंट पर काजिलिम को उनके साथ आने के लिए मना नहीं कर सकता है, क्योंकि अब उनकी सारी प्रेपरेशंस काजिलिम ने पहले कर दी हैं। लेकिन दोस्तों इसमें भी एक ट्विस्ट है। रिमोरू कहता है कि अब जो कि वो एरिया डिमन लॉर्ड मिलिम के कंट्रोल में है, तो उसने मिलिम को भी उसके साथ वहां आने का न्योता दिया है, जिसने उस न्योते को बड़ी खुशी के साथ कबूल भी कर लिया। अब क्योंकि दोस्तों जैसा हम जानते हैं कि ठीक मेरी तरह मिलिम भी इस तरह के टाइम पास वाले कामों को सबसे पहली प्रायोरिटी देती है, क्योंकि उसे पड़े बड़े करने का कोई शौक नहीं है। और हो सकता है कि वो रिमोरू के साथ वहां इसलिए जाना चाहती हो ताकि वो फ्रे को पढ़ाई ना करने का कोई बहाना दे सके। लेकिन बेनीमारू को यह रिमोरू के लिए फिक्र हो रही थी, क्योंकि वो समझता है कि इससे यूकी को किसी तरह का बहाना मिल जाएगा रिमोरू के खिलाफ कोई षड्यंत्र रचने का, जिसमें हामी भरते हुए रफाइल भी कहती है कि तो फिर बेहतर होगा कि हम पहले से ही तैयारी करके जाएं। जिसके बाद रिमोरू रफाइल की बातों को मानते हुए वहां सभी से कहता है कि वो अपने साथ शियोन और गोप्टा को भी लेकर जाएगा। हालांकि गोप्टा इससे निकलने के लिए बहाने देता तो है, लेकिन वो भी जानता है कि वो रिमोरू को मना नहीं कर सकता। रिमोरू मेरे ख्याल से गोप्टा से किसी तरह का कोई बदला लेना चाहता है, इसलिए वो यहाँ गोप्टा को उनके साथ वहां जाने के लिए इंसिस्ट कर रहा है। और अब क्योंकि सब सेट हो ही गया है, तो बेनीमारू, शोना और सोहे रिमोरू को विश्वास दिलाते हुए कहते हैं कि उसके जाने के बाद टेम्पल्स की सुरक्षा वो उन पर छोड़ दे। वो अपनी जान लगा देंगे उसके शहर और उसकी टेरिटरी को महफूज रखने के लिए। रिमोरू कहता है कि वेल्डोरा भी वहीं लैब्रिंथ में ही मौजूद होगा, तो अगर कुछ ज्यादा बड़ी मुसीबत आन पड़ी तो वो चाहता है कि उसके लिए वो लोग वेल्डोरा को परेशान कर सकते हैं। जिसके बाद हिनाटा वहां से पोर्टल के जरिए सभी को टाटा गुड बाय बोलकर वहां से निकल जाती है। पहले तो रिमोरू को लगा कि हिनाटा उसके साथ फ्लर्टिंग कर रही है, लेकिन रफाइल उसे वापस जमीन पर लाते हुए कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। जिसके बाद रिमोरू और गोप्टा उन खंडरों में जाने की तैयारी शुरू करते हैं। इसके बाद दोस्तों हम अगले पैनल में देखते हैं कि मारियाबेल और रोस्टिया वहां बातें कर रहे हैं, और वहां पर गिल्ड मास्टर यूकी भी मौजूद है। वो लोग वहां वेस्टर्न काउंसिल में क्या क्या हुआ उसकी बातें कर रहे हैं, और ये भी कि किस तरह मैजिकल इंक्विजिटर्स गाबान को उठाकर ले गए हैं। मारियाबेल अब तक यही सोचकर बैठी थी कि इंग्रासिया में रहते हुए गाबान का कम से कम इतना तो इन्फ्लुएंस हो ही गया होगा कि वो खुद को राजा की सजा से बचा सके। लेकिन रोसिया कहता है कि ये फिलहाल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनका इन्फ्लुएंस, या यूं कहें कि उनका कंट्रोल, अब तक राजा तक नहीं पहुंचा है। मारियाबेल जवाब में कहती है कि ये इतना मुश्किल तो नहीं होना चाहिए था। उसका मानना है कि किसी भी देश की सत्ता को सिक्योर रखने का सिर्फ एक ही रास्ता है, जिससे वो बड़े ही एफिशिएंट तरीके से किसी भी देश को कंट्रोल कर सकते हैं, और वो है राज परिवार का संहार। वो मानती है कि सिर्फ एक को छोड़कर अगर बाकी सभी को मार दिया जाए तो ये काम बड़ी आसानी से हो सकता है, और वो एक बंदा, कोई बच्चा या माइनर होना चाहिए, जिससे वे बड़ी आसानी से अपनी बात को मनवा सकते हैं। लेकिन रोसिया का मानना है कि ये बहुत ही ओवर हो जाएगा। मारियाबेल कहती है कि अगर किसी को भी रोसो परिवार के साथ मिलकर काम करना है तो उन्हें एटलीस्ट इतना तो करने आना ही चाहिए, वरना वो रोसो के किसी काम का नहीं, क्योंकि एक यही रास्ता है किसी भी देश को बड़े ही शांतिपूर्वक तरीके से अपने कंट्रोल में करने का। फिर दोस्तों हमें पता चलता है कि ये मैजिकल इंक्विजिटर्स क्या चीज है। मारियाबेल के मुताबिक मैजिकल इंक्विजिटर्स वो इंसान है जिन्हें जबरदस्ती मॉन्स्टर एलिमेंट्स के साथ इन्फ्यूज करा के या फिर मॉन्स्टर जीन्स का प्रयोग करके उनके शरीर को इनहेंस किया गया है, जिसका मतलब है कि वो लोग हमेशा हमेशा के लिए अपनी इंसानियत खो चुके हैं। वो लोग ताकतवर तो हैं, लेकिन उनमें मारियाबेल को कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। रोशिया कहता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम उन इंक्विजिटर्स का इस्तेमाल करके रिमर को किसी जुर्म में फंसा दें और फिर उन्हीं के हाथों उसे खत्म करवा दें। मारियाबेल कहती है कि इंक्विजिटर्स ताकतवर जरूर हैं, लेकिन उतने नहीं कि वो लोग एक डीमन लॉर्ड को हरा सकें। उनकी इस कोशिश से हो सकता है कि वो एक बार फिर रिमर को भड़का देंगे, जो वो नहीं चाहती है।
लेकिन वो रोस्टिया से कहती है कि वो और उसका परिवार रिमोरू से कोई व्यवहार भी नहीं रखना चाहते हैं, क्योंकि रोस्टिया को लगा कि अगर वो लोग किसी डिमन लॉर्ड का सामना नहीं कर सकते तो फिर उनके लिए बेहतर यही होगा कि वो लोग उसके साथ अपने रिश्ते बेहतर करें या फिर उसके साथ अपना व्यवहार कम से कम जारी रखें। लेकिन मारिया बेल वो भी नहीं करना चाहती है। वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहती है कि मेरे दादाजी को छोड़ दे तो ऐसा कोई भी नहीं है जो रोसो परिवार के भविष्य को भांप सके। वो रोशिया से पूछती है कि तुम्हें क्या लगता है, ऐसी क्या वजह हो सकती है कि वो लोग डिमन लॉर्ड रिमरू को इस दुनिया से ही खत्म करना चाहते हैं। रोशिया कहता है क्योंकि रिमरू टेम्पस्ट एक इकोनॉमिक हब बनाकर एक नए ब्लॉक का निर्माण करना चाहता है, जिससे इवेंचुअली उन्हीं का ही मतलब रोसो परिवार का ही नुकसान होगा। मारिया बेल कहती है कि ये तो वो कहानी है जो वो बाकी लोगों को पहना रही है। दरअसल सच तो ये है कि वक्त के साथ रिमरू और भी पावरफुल होता जाएगा और एक वक्त ऐसा आएगा जब वो उन्हें किसी कीड़े मकोड़ों की तरह रौंदते हुए आगे बढ़ जाएगा और वो लोग इसके बारे में कुछ भी नहीं कर पाएंगे। वो एग्जाम्पल देते हुए कहती है कि टेम्पस ने सिर्फ कुछ ही सालों में वो कद हासिल कर लिया है जो कई देश जनरेशन से हासिल नहीं कर पाए हैं। टेम्पस के पास एक विशालकाय मॉन्स्टर्स की सेना है। क्या होगा अगर वो किसी समय उनके दुश्मनों से हाथ मिला लेगा तो? रिमरू ने काउंसिल के नियमों को मानने का वादा किया तो है, लेकिन ये ज्यादा देर तक नहीं चलेगा, क्योंकि एक बार जब टेम्पस का इन्फ्लुएंस और उनकी वैल्यू वेस्टर्न रीजन में बढ़ने लगेगी तो तब वो सारे वेस्टर्न काउंसिल के नियमों को साइड में रख कर वही करेगा जो वो करना चाहता है, क्योंकि वेस्टर्न देशों के पास भी उन मॉन्स्टर्स की बातें सुनने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचेगा। जिन नियमों की बातें इस वक्त रोस्टिया कर रहा है वही नियम उनके खिलाफ फिर उल्टे पड़ जाएंगे। वो नियमों को कुछ इस तरह से बनाएगा जिससे सिर्फ उन्हीं का फायदा होगा। फिर बजाते रहना वेस्टर्न काउंसिल के नियमों की पिपुड़ी। तुम्हें एक बात याद रखने की जरूरत है और वो ये है कि तुम एक डिमन लॉर्ड को एक मामूली इंसान से कंपेयर नहीं कर सकते और ना ही तुम उसकी बातों का भरोसा कर सकते हो कि वो सबसे मिलजुल कर रहना चाहता है। वो ये सब बातें इसलिए कर रहा है क्योंकि उसे इस वक्त उनकी जरूरत है और जब उसकी ये जरूरतें खत्म हो जाएंगी तो तब वो वही करेगा जो वो चाहता है। और हो सकता है कि एक वक्त ऐसा आएगा जहां पर हर इंसान को उस डिमन लॉर्ड से हर चीज की परमिशन लेनी पड़े, जो अपने आप में ही गलत है। तुम सब लोग बेवकूफ हो अगर ये सोचते हो कि वो इंसानों के लिए खतरा नहीं है, लेकिन सच तो ये है कि वही इंसान का सबसे बड़ा खतरा है। तुम सारे के सारे बेवकूफ हो अगर ये सोचते हो कि तुम लोग डिमन लॉर्ड के पार्टनर बन सकते हो या उसका किसी भी तरह से एडवांटेज ले सकते हो। वो रोस्टिया को याद दिलाते हुए कहती है कि हमें डिमन लॉर्ड रिमरू को किसी भी हाल में रोकना ही होगा, क्योंकि अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हो सकता है कि फिर कोई नया देश आगे भविष्य में उन्हीं के हाथों से एक बार फिर नष्ट हो जाएगा, क्योंकि उन्हें भूलना नहीं चाहिए कि उसके साथ वो ईविल स्टॉर्म ड्रैगन वेल्डोरा भी बैठा हुआ है। इतनी ताकत के साथ वो किसी भी देश को मिट्टी में मिला सकता है। और वो यहाँ सिर्फ रोजो की बात नहीं कर रही है, उनके खुद के एम्बिशंस तो हैं ही, लेकिन वो यहाँ पूरी मानव जाति की बात कर रही है। दोस्तों, यहाँ हो सकता है कि वो इतनी सारी फालतू बातें करने के बाद वो रोस्टिया को भी किसी तरह अपने कंट्रोल में करना चाहती हो, जो उसकी यूनिक स्किल का ही एक हिस्सा है। अगर तुमको इस बारे में डिटेल में जानना है तो यहाँ आई बटन पर जो वीडियो दी गई है उस पर क्लिक करके जान सकते हो। ये वो चैप्टर की वीडियो है जिसमें मारिया बेल का प्रॉपर इंट्रोडक्शन दिया गया है। दोस्तों, उसी वक्त रोस्टिया को किसी का मैजिक कॉल आता है, जिसमें उन्हें पता चलता है कि डिमन लॉर्ड रिमरू ने ग्लेंडा को पकड़ लिया है, जिसका मतलब यह है कि अब उनका रिमरू के खिलाफ चाल चलने का समय हो गया है। मारिया बेल वहाँ बैठे यूकी से कहती है कि वो डिमन लॉर्ड रिमरू के खिलाफ एक ट्रैप सेट करे उस दिन जिस दिन रिमरू वाइस मास्टर काजिलिम के साथ खंडरों को एक्सप्लोर करने के लिए जा रहा है, क्योंकि वही सही मौका होगा रिमरू पर स्ट्राइक करने का। लेकिन यूकी मना कर देता है। वो कहता है कि इसमें बहुत खतरा है, क्योंकि रिमरू एक डिमन लॉर्ड है और इतना ही नहीं, उसके साथ डिमन लॉर्ड मिलिम भी जा रही है। ऐसे में वो कोई गलत कदम नहीं उठा सकते। वो मारिया बेल को सजेस्ट करता है कि उन्हें कोई लॉन्ग टर्म प्लान सोचना होगा रिमरू को गिराने का, यानी उन्हें सबसे पहले रिमरू को अपने विश्वास में लेना होगा, क्योंकि उसके बाद ही उन्हें कोई मौका मिलेगा और यही उनके लिए सबसे सेफ रास्ता है। लेकिन मारिया बेल इतना इंतजार नहीं कर सकती। वो मानती है कि ठीक उसके देश की ही तरह वो भी वक्त के साथ ताकतवर होता जाएगा, जिसके बाद हो सकता है कि उन्हें फिर कभी मौका ही ना मिले। रही बात डिमन लॉर्ड मिलिम की, तो वो चाहती है कि रिमरू के साथ साथ वो डिमन लॉर्ड मिलिम को भी ठिकाने लगा दे। और दोस्तों, ये सुनकर यूकी की क्या शक्ल थी हम देख ही सकते हैं। वहाँ रोस्टिया भी अपनी सीट से उठ खड़ा होता है, क्योंकि वो भी जानता है कि एक साथ दो दो डिमन लॉर्ड्स को ठिकाने लगाना नामुमकिन है और ऊपर से मॉडरेट हार्ली क्विंस भी गिल्ड के कामों में व्यस्त है। तो यूकी को भी लगता है कि ये सही वक्त नहीं है दो दो डिमन लॉर्ड्स से उलझने का। जिसका जवाब देते हुए मारिया बेल कहती है कि यूकी, मैंने तुम्हें कुछ समय पहले ड्रैगन के घोंसले से कुछ सप्लाई कराने के लिए कहा था और अब वक्त आ गया है उसका इस्तेमाल करने का, यानी हम अपनी पूरी ताकत लगा देंगे सिर्फ इसी एक हमले में। जिसके बाद यूकी मारिया बेल को सावधान करते हुए कहता है कि उसे वो भी कंट्रोल नहीं कर सकता, जिसका मतलब हम ये समझेंगे कि वो वहाँ किसी लेसर ड्रैगन की बात कर रहे हैं। मारिया बेल कहती है कि फिक्र करने की कोई बात नहीं है, वो वैसे भी मिलिम का ही है जिसे हम उसे वापस दे रहे हैं, यानी ये कुछ और ही है जिसकी वो लोग यहाँ बातें कर रहे हैं।
पता नहीं ये लोग यहाँ किसकी बातें कर रहे हैं। लेकिन मारियाबेल के साथ साथ वहाँ बैठा यूकी भी उनकी इस बात में अपनी सहमति जताता है, ये जानते हुए भी कि इसका नुकसान इंसानों पर भी होगा। दोस्तों उनका प्लान यहाँ ये है कि वो लोग वहाँ उन दोनों डीमन लॉर्ड्स को अलग अलग करके उन पर स्ट्राइक करने की कोशिश करेंगे ताकि उनकी जीतने की संभावनाएं बढ़ सकें। जब तक मिलिम उसके साथ बिजी होगी जिसे लाने की ये लोग बातें कर रहे हैं, तब तक उनका मानना है कि वो लोग रिमरू को ठिकाने लगा देंगे। लेकिन मारियाबेल को यहाँ ये चिंता सता रही है कि अगर वो लोग रिमरू को अपने कंट्रोल में करने में नाकामयाब हुए या फिर उन्हें रिमरू को किसी वजह से मारना पड़ा, तो न कि सिर्फ उन्हें बल्कि इस पूरी दुनिया को स्टॉर्म ड्रैगन वेल्डोरा के कहर का सामना करना पड़ेगा। लेकिन उसे ये भी लगता है कि अगर ऐसा कुछ हुआ भी तो उस ड्रैगन को डीमन लॉर्ड लुमिनस किसी तरह रोक सकती है, क्योंकि हो सकता है कि वेल्डोरा से निपटने की वो काफी समय से ही तैयारी कर रही होंगी, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि उनका भी वेल्डोरा के साथ का अपना ही एक अलग इतिहास रहा है। दोस्तों मारियाबेल अपने प्लान को कामयाब करने के लिए किस हद तक जा सकती है उसका हमें इस पेज से बेहतर एग्जाम्पल नहीं मिलेगा। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर वेल्डोरा उन पर पगला गया तो, क्योंकि वो हर कदम उठाने को तैयार है जो उसके नजरिए में नेसेसरी है, फिर चाहे उसे अपना काम कराने के लिए वेल्डोरा को इस दुनिया पर आतंकी क्यों न मचाने देना पड़े। क्योंकि अब ना तो उसके दादाजी यानी ग्रैंड बेल के पास 7 लुमिनारीज की सीट है और ना ही उसके पास गॉड लुमिनस का कोई सपोर्ट, जिसकी वजह से हिनाटा की पोजीशन अब और भी मजबूत हो चुकी है और अधूरे में पूरा डीमन लॉर्ड रिमरू की भी ताकत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से उसके और हिनाटा के बीच के रिश्ते भी बेहतर हो रहे हैं। तो ऐसे में हम अगर उसकी नजरों से देखें तो उनके पास अब ऑप्शन ही लिमिटेड हो चुके हैं, जिसका मतलब यह है कि उनके पास सिर्फ यही एक मौका है अगर उन्हें कुछ करना है तो, जिसमें वो अपनी पूरी जान लगा देना चाहते हैं। अब दोस्तों इस चैप्टर से हमें ये तो साफ पता चल गया है कि ये आर्क मारियाबेल, ग्रैंड और यूकी का आखिरी आर्क होने वाला है, क्योंकि भाई दो डीमन लॉर्ड का सामना करने की ताकत सिर्फ दूसरे बड़े डीमन लॉर्ड्स के अलावा और किसी के पास नहीं है। अब ये तो मेरा अपना नजरिया है, हो सकता है कि वो अपने इस फालतू से प्लान को लेकर कॉन्फिडेंट हो, ये जानते हुए भी कि उनका किससे पाला पड़ा है। जिसके बाद हम अगले पेज पर देखते हैं कि रिमरू ग्लेंडा को उनके बाकी ऑफिसर्स के सामने इंट्रोड्यूस कराता है, शायद इसलिए ताकि वो ग्लेंडा पर नजर रख सके। कुछ दिन गुजर जाने के बाद हम रिमरू और मिलिम को उनकी नई पोशाक में देखते हैं, जिसके बाद हमें पता चलता है कि रिमरू ने ग्लेंडा की गन को टेम्पस के कुछ रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम के कारीगरों को दिखाकर उस बंदूक को थोड़ा सा मॉडिफाई करके उनमें मैजिक स्टोन भर के कुछ नया बनाने के लिए कहा था। रिमरू का मानना है कि इस तरह के हथियारों से ज्यादा कारगर मैजिक और उनकी स्किल्स हैं, लेकिन फिर भी उसने उन्हें कुछ अच्छा बनाने के लिए इसलिए कहा था ताकि वो सबके सामने थोड़ा सा कूल दिख सके। अब क्योंकि उनमें से किसी को भी ये बंदूक चलानी नहीं आती है, तो इस हथियार की ताकत फायर पावर को कम से कम रखा गया है, जो लैब्रिंथ में कितना असरदार साबित होगा वो शायद हमें आगे देखने को मिलेगा। जिसके बाद ही के पैनल में हम देखते हैं कि रिमरू काजिलिम को मिलिम से इंट्रोड्यूस कराता है और हम देख सकते हैं कि उनके साथ शियोन और गोप्टा भी हैं। लेकिन दोस्तों जब मिलिम ने अपनी ऑल सीन आंखों का इस्तेमाल काजिलिम पर किया तो तब उसने कुछ अजीब सा नोटिस किया, और उसने उस वक्त क्या नोटिस किया होगा वो हम भली भांति जानते हैं। नहीं समझ में आया तो कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा। जिसके बाद काजिलिम भी अपनी टीम को रिमरू और बाकियों से मिलवाती है, जो हम देख सकते हैं कि वो लोग फुल ड्रेसिंग वेसिंग करके बहुत सारे सामान के साथ फुल तैयारी करके आए हैं, जहाँ दूसरी ओर रिमरू, मिलिम, गोप्टा और शियोन खाली हाथ ही मुंह उठाकर चले आए हैं, जो देखकर काजिलिम भी हैरान हो गई। जब उसने पूछा रिमरू से तो तब उन्हें लगा कि वो लोग उनके ड्रेसिंग कोड के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं है। काजिलिम को लगता है कि ये दोनों डीमन लॉर्ड्स यहाँ किसी एक्सपीडिशन के बजाय किसी तरह की पिकनिक मनाने आए हैं, जिससे वो ये तो समझ गई है कि इनसे नॉर्मल इंसानों की तरह बात करना फिजूल है। रिमरू कहता है कि उन्हें उनकी तरह किसी भी वैगन से भरी सप्लाईज की कोई जरूरत नहीं है। जब काजिलिम ने पूछा ऐसा क्यों है, तो तब रिमरू किसी मैजिक का इस्तेमाल करके एक दरवाजे को उनके सामने समन करता है, जो उन्हें डायरेक्टली ले गया डीमन लॉर्ड मिलिम के उस इलाके में जहाँ उन्हें एक्सपीडिशन के लिए जाना है, जहाँ नॉर्मली वैगन से जाने में करीब 2 महीने जितना समय लगता। जिसका मतलब यह है कि उस एक्सपीडिशन की टीम की सफर की ज्यादातर तैयारियां अब फिजूल हो चुकी हैं, और ये सब करने के बाद पता नहीं क्यों रिमरू खुद को कूल समझने लगता है। वहां पहुंचते ही हम देखते हैं कि कुछ लोग डीमन लॉर्ड रिमरू और डीमन लॉर्ड मिलिम का स्वागत करते हैं। दोस्तों इस एल्विश कैरेक्टर के अगर बड़े बड़े नुकीले कान नहीं होते तो ये डिट्टो बिल्कुल रिमरू जैसी दिखती। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना। I play Ruby cause she hoeing. Mr. Brownie, birds I'm flowing. He could drain my money growing. Give me brain war, total soaking. Squad, my voice in the ocean. Give me pussy and rubby with lotion. We evolved and it caused a commotion. Hit the plug with them hyper potions. Some hyper potion. Yeah. Johnny Grove, I'll hit you with a leap.